न्यू मॉम है, क्या आप आपकी बेबी के लिए स्किन केयर प्रोडक्ट्स ढूंढ रही है, तो ये वीडियो आप एंड तक देखिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब माय चैनल ट्रिकी मॉमी एंड लाइक बटन को ज़रूर दबा देना अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे और थोड़ा भी अच्छा लगे। हेलो एवरीवन एंड वंस अगेन वेलकम बैक टू माय चैनल ट्रिकी मॉमी। मैं हूँ रूपा। So some of my friends keep asking me that what products do I prefer to use for my daughter's skin. I thought why not to share a video on that products review. So ये वीडियो आज उसी के बारे में है। मैं मामा अर्थ की प्रोडक्ट्स का रिव्यू दूंगी जो मैं मेरी डॉटर के लिए ऑलमोस्ट 3 मंथ हो गए मैं यूज़ कर रही हूँ। आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बताना चाहूँगी कि ये वीडियो कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। ये प्रोडक्ट्स मैंने खुद मेरे बेबी के लिए ख़रीदे थे और इनका मैं 100% जेन्युइन रिव्यू आज आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ बेबीज़ की स्किन कितनी सेंसिटिव रहती है। मैं कोई भी प्रोडक्ट्स ऐसे नहीं बताऊँगी जो आपके बेबी के लिए हार्मफुल रहे। तो फर्दर वेस्टिंग अ टाइम, लेट्स जंप टू द वीडियो। बता दूँ, मामा अर्थ एक ऐसी कंपनी है जो कि एशिया की पहली मेड सेफ सर्टिफाइड कंपनी है, जो अपने सारे प्रोडक्ट्स जो बनाती है डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड रहते हैं, पीएच बैलेंस्ड रहते हैं, एसएलएस फ्री, पैराबिन फ्री, सिलिकॉन फ्री, टॉक्सिन फ्री, एंटी एलर्जिक टू योर बेबी स्किन। इसमें कोई भी आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंस या फिर कलर डाई यूज़ नहीं की जाती, जो कि आपके बेबी के स्किन प्रोडक्ट्स में होनी चाहिए। वो सारी चीज़ें इसमें एकदम नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है। सारे प्रोडक्ट्स के पीछे इसके इंग्रेडिएंट्स लिखे हैं। हम अब बात करते हैं इस बॉडी वॉश की। तो ये टीयर फ्री है। तो मैं आपको बताती हूँ, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स रहते हैं बेबीज़ के जिस पे लिखा रहता है कि वो टीयर फ्री है, बट वो टीयर फ्री नहीं होते। क्योंकि मैं जो मेरी डॉटर के लिए पहले यूज़ करती थी प्रोडक्ट, उसमें भी लिखा रहता था टीयर फ्री। मेरा पहला कंसर्न वही रहता था कि वो टीयर फ्री रहे, तो मैं वही देख के लेती थी। लेकिन जब मैं वो खुद लगाती थी तब मुझे पता चलता था कि इसमें इरिटेशन होती है और वो बहुत रोती थी। लेकिन जब से मैं ये मामा अर्थ का यूज़ कर रही हूँ, वो बिल्कुल नहीं रोई इसमें। वो इन्जॉय करती है इसे। और वो बच्चों का कैसे रहता है ना, वो आंखें बंद नहीं करते, उन्हें नहीं पता रहता कि नहाते समय आंखें बंद करनी है, वो हमेशा आंखें खुली ही रखते हैं। तो हमें ऐसे प्रोडक्ट्स चाहिए जो उनको इरिटेट, उनकी आंखों को इरिटेट ना करे, आंखों में उनके आंसू ना आए। तो दिस इज़ बेस्ट बॉडी वॉश, क्योंकि ये सच में टीयर फ्री है और ये डीपली नरिशिंग भी है। तो जो मैं पहला यूज़ करती थी वो कैसा हो जाता था, जब वो नहा लेती थी उसके बाद उसकी स्किन ड्राई हो जाती थी। तो ये आपकी बेबी की स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करता, नरिश रखता है। आपको प्रोडक्ट को थोड़ा लेके दिखाती हूँ। ये थोड़ा सा लिक्विड भी नहीं बोल सकती मैं, तो मैं दिखा देती हूँ आपको। ये कुछ ऐसा है, थोड़ा सा फ्लूडी टाइप। आपको काफ़ी छोटी क्वांटिटी में लेना है। ये अच्छे से फोम हो जाता है, लेदर हो जाता है आपकी बेबी की स्किन पे। 200 ml की बॉटल है। इसका MRP है 199। लेकिन अगर आप मामा अर्थ की वेबसाइट पे या फिर और कोई भी फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, मिंत्रा, कहीं से, नायका, पर्पल, कहीं से भी आप इसे लोगे, ऑफ़र देख के लीजिए। इसमें हमेशा ऑफर चलती रहती है। सेकेंड प्रोडक्ट है मामा अर्थ का ये मॉइस्चराइजिंग डेली लोशन फॉर बेबीज़, जो कि विद शिया बटर एंड जोजोबा ऑयल है। सर्टिफाइड टॉक्सिन फ्री है, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है, पीएच बैलेंस है, 0 to 5 ईयर्स के बच्चों के लिए है। अगेन ये 200 ml की बॉटल है। इसका भी प्राइस 199 है। तो इसके पीछे भी इसके सारे जो की इंग्रेडिएंट्स हैं वो लिखे हुए हैं, सारे बटर्स, ऑयल जितने भी लगते हैं सब है इसमें। तो ये आपके बेबी की स्किन को ऑलमोस्ट अच्छे से नरिश रखता है, मॉइस्चराइज रखता है। मैं आपको इसकी भी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये एकदम लोशन टाइप में है, बिल्कुल भी लिक्विड नहीं है। थर्ड प्रोडक्ट है मामा अर्थ का ये मिल्की सॉफ्ट फेस क्रीम फॉर बेबीज़, विद मिल्क प्रोटीन एंड मुरुमुरु बटर। इट इज़ ऑल्सो डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड। इसका नेट वेट है 60 ग्राम। पीछे इसका सब दिया हुआ है। मॉइस्चराइजेज ड्राई स्किन, सूदिस चैप्ड स्किन। ये बहुत अच्छा फेस क्रीम है। तो जो सोच रहे होंगे कि बेबी है तो छोटा सा बच्चा है, उसके मतलब फेस के लिए अलग से क्रीम लेने की क्या ज़रूरत है, तो आप एक ध्यान में रखिए, आपकी फेस की स्किन और बॉडी की स्किन बहुत डिफरेंट रहती है। आपकी फेस की स्किन बहुत सेंसिटिव रहती है, तो उसके लिए ये क्रीम आई मस्ट सजेस्ट। इतना तो आप आपकी बेबी की स्किन के लिए कर ही सकते हैं। मैं इसका प्राइस आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगी, आप देख लेना।
पर सच में ये बहुत अच्छी क्रीम है। अगर आप इसे एक बार लगाओगे ना तो ये आपके बेबी के फेस पे ऑल डे रहती है और आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा कि अब इसे पाउडर लगाने की ज़रूरत है, कुछ लगाने की। एकदम हेल्दी लगती है आपकी बेबी की स्किन और नरिश भी रहती है, मॉइस्चराइज रहती है। तो ये कुछ ऐसा है। आप आपकी बेबी की स्किन पे थोड़ा इसे ऐसे 2 ड्रॉप्स ले लो, अच्छे से अप्लाई कर दो, एकदम अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है आपकी बेबी की स्किन पे। तो लास्ट प्रोडक्ट है ममा अर्थ का ये डस्टिंग पाउडर फॉर बेबीज विद ऑर्गेनिक ओटमील एंड एरोरूट पाउडर, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड, नो टाल्क, डाइज एंड पैराबीन्स। के पीछे इसके भी इंग्रेडिएंट्स दिए हुए हैं, डायरेक्शंस फॉर यूज़ दिया हुआ है, सारी जो भी इंफॉर्मेशन है सब दी हुई है। इसका प्राइस है 349। ये 300 ग्राम की बॉटल है। ऐसा नोब है जो कि हर टाल्कम पाउडर में दिया रहता है, डॉटेड वाला। होप आप देख सकते हैं। पाउडर की बात करूँ तो ये पाउडर लिटरली सारे जो बेबी के पाउडर्स जो मैंने अब तक यूज़ किए उससे बहुत डिफरेंट है। ये डस्टिंग पाउडर है, दिखा देती हूँ ये कैसा है। तो आप देख सकते हैं जो सारे प्रोडक्ट्स रहते हैं मार्केट में जो मैंने यूज़ किए हुए हैं, तो वो कैसे रहते हैं, बहुत ही ऐसे पाउडर ही रहते हैं। तो वो आपके बेबी के स्किन के पोर्स में जाके बैठ जाते हैं। तो ये जो पाउडर है ये बहुत ही पाउडर ही नहीं है, थोड़ा सा ऐसा आप देख सकते हैं मेरे हाथ से अच्छे से ये ऐसे ये हो रहा है, निकल रहा है। तो ये कैसे आपकी बेबी के जो भी पोर्स रहते हैं उसमें जाके नहीं बैठता, उन पोर्स को क्लॉग नहीं करता। हाईली रिकमेंड करूँगी ये पाउडर भी अगर आप आपकी बेबी के लिए यूज़ करना चाहते हैं। बहुत लोगों का ये डाउट रहता है कि ये डस्टिंग पाउडर है, क्या हम इसे हमारे बेबी के फेस पे लगा सकते हैं, क्या बॉडी पे लगा सकते हैं क्या। तो बॉडी पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं, अगर आप उसे डायपर पहनाना चाहते हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं एज ए। ये डस्टिंग पाउडर है, एंटी बैक्टीरियल है, ताकि उसको कोई भी रिएक्शन, एलर्जी, इरिटेशन ना हो, इसके लिए। सो होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। मामा अर्थ की ये प्रोडक्ट्स का मेरा रिव्यू था, मेरा खुद का, मेरी बेबी के स्किन के लिए जो मैं प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ उनका मैंने 100% जेन्युइन रिव्यू आपके साथ शेयर किया है। होप आपको इससे बहुत हेल्प मिली हो। तो जो सोच रहे होंगे मामा अर्थ की प्रोडक्ट्स लेने की के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे एट होम।